मैं अहमदाबाद से बजोड़िया सेठ बोल रहा हूँ, डब्बा बाल्टी टम्बलर वाला। आप कौन बोल रहे हैं? मैं इस घर का हेड सर्वेंट बाबूलाल बोल रहा हूँ। हेड भी है और सर्वेंट भी है। देखो बाबूलाल, मुझे अपने बेटे की रिश्ते की बात करने के लिए बंबई आना है। तुम चोपड़ा साहब को फोन दो। एक मिनट। हाँ मोटो, क्या? चोपड़ा कौन है अपने यहाँ? बाबूलाल चोपड़ा साहब हमारे मालिक हैं। हेलो चोपड़ा साहब, एक मिनट ठहरिए, मैं भी ढूंढ के लाता हूँ।